الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين والعاقبة للمتقين. محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق اللہ مولانا العظیم. قرآن مجید کا سب سے مختصر ترین سورہ آپ کے سامنے اس کی تلاوت کی ہے میں نے. مختصر ترین ان معنوں کہ آیتیں تین ہیں، ویسے اور دو سورے بھی ہیں، لیکن اس کے جو حروف ہیں وہ کاؤنٹ کریں تو بہت سب سے کم نکلے، لیکن انتہائی جامع ترین اور بڑا خوش آئند اس میں اللہ تعالیٰ نے یعنی آنے والے مستقبل کے بارے میں ہمارے لیے خوشخبریاں رکھی ہیں. ویسے بہت سارے لوگ یہ سن کر حیران بھی ہوں گے کہ میں نے سورہ کوثر کو اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 9 سال کے اختتام یا تقریباً 10ویں سال کے شروع میں لیا ہے. اس لیے کہ جو چیز آپ نے اب تک پڑھی ہوگی اس میں یہ ہے کہ شروع ہی میں آپ کے بیٹوں کا، دوسرے بیٹے کا انتقال ہو گیا، اور شاید چچا نے جا کر لوگوں سے اس خبر کو ایسے انداز میں دی جس میں ایک قسم کا مذاق جھلکتا ہے، اور رسول اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے خاتمے کے بارے میں بات ہو رہی ہے. میں نے نبوت کے 9 سال لیا ہے اختتام پر، یعنی رسول اللہ علیہ وسلم کی عمر آلموسٹ 49 ایئرس ہے. برخدا آپ کے فرزند ارجمن حضرت عبداللہ یا طاہر بڑی مشکل سے 4-5-6 سال کے، 8-9 سال کے ہو سکتے ہیں، 10 سال کے ہو سکتے ہیں. اس لیے کہ حضرت فاطمہ کے بارے میں ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 41 سال تھی، نبوت شروع ہو گئی تھی اس وقت وہ پیدا ہو 41، تو اب اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاب ابی طالب کی گھاٹ سے آئے ہیں. اب یہ جو 3 سال کا لفظ ہے تو ایگزیکٹلی 3 سال ضروری نہیں ہے، 7واں 8واں 9واں، اور اس کو مجموعی طور پر عرب میں ہر چیز کو راؤنڈ فگر کے طور پہ لیا جاتا تھا. اب میں نے یہاں پر اس سورے کو کیوں لیا ہے، میری توجہ یا میری ریزننگ، دلیل میری کیا ہے؟ پہلا موقع تھا کہ کسی قبیلے کے فرد نے اپنے قبیلے کے سردار کے حکم کی نافرمانی کی. حضرت ابو طالب نے بنو ہاشم بنو مطلب کو جمع کیا، اور قریش نے جب سوشل بائیکاٹ کا معاہدہ لکھ کر کعبے کی دیوار سے لگایا تو پورے دونوں قبیلوں کے ساتھ وہ جا کر شاب ابی طالب کی گھاٹی میں اتر گئے، لیکن خاندان کا ایک فرد جو حقیقی بھائی تھا حضرت ابو طالب کا، اس نے نہ صرف خاندانی روایتوں کو پامال کیا، اس نے وقت کے سردار کی بات نہیں مانی، اور بڑے تھاٹ سے اتنا لمبا عرصہ اپنے گھر میں اپنے بال بچوں میں کھا پی کر مست رہا. نہ صرف یہ بلکہ وہ رسول اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں اتنا آگے بڑھ گیا تھا کہ شاب ابی طالب کی گھاٹی میں رہنے والوں کو اذیت نقصان پہنچانے کے لیے، بھوک پیاس سے دوچار کرنے کے لیے وہ اور ابو جہل مل کر باہر سے آنے والے تاجروں کو مجبور کرتے کہ ان گھاٹی والوں سے ہر چیز کی قیمت اتنی مانگو کہ یہ وہ قیمت دے کر تم سے چیز خرید نہ سکے، اور اسی قیمت پر ہم تم سے لے لیں گے. اب ظاہر ہے باہر سے آنے والے ان کو کیا دلچسپی، انہیں کیا پتا مکے میں کیا چل رہا ہے، یہ خاندانی دشمنیاں کیوں ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں، انہیں تو مال بیچنے اور اس کی قیمت حاصل کرنے سے غرض تھی. تو یہ اس حد تک بڑھ گیا تھا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے آئے، شاب ابی طالب کی گھاٹی سے آئے ہیں، سارے اپنے اپنے گھروں میں رہتے. ابو لہب کا گھر رسول اللہ علیہ وسلم کے گھر کے بالکل بازو ہے، حضرت خدیجہ کے گھر کے بالکل بازو ہے، بیچ میں صرف ایک دیوار کا فرق، چھوٹی سی دیوار ہے، اور اس لیے اس کی بیوی ام جمیل ہمیشہ شیطانی کرتی تھی جب کوئی ملازمہ حضرت خدیجہ کے گھر میں کچھ پکوان وغیرہ کرتی، شاید وہاں پر رواج ایسا ہو کھلے میں پکاتے ہوں وغیرہ وغیرہ، تو یہ موقع دے کر کھانے میں مٹی وغیرہ ڈال دیا کرتی تھی. شوہر تو شوہر، بیوی کچھ کم نہیں تھی. اب شاب ابی طالب سے گھاٹی سے آ کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ وسلم کے ایک اور صدمے سے دوچار کیا، چھوٹے بیٹے حضرت عبداللہ یا طاہر کا انتقال ہو گیا.
देखिए रिवायात में एग्जैक्ट डेट के साथ किसी की वफात का तस्करा नहीं है। दो बेटे हैं अभी तक और दोनों का इंतकाल हो चुका। एक बड़े बेटे हैं, इनका लगता है कि नबूवत से पहले इंतकाल हो गया, जिनके नाम पर रसूल अल्लाह की कुनियत अबुल कासिम है। ये दूसरे बेटे हैं। मैंने इसलिए यहाँ इसको इसलिए लिया है कि इसके अल्फाज दलील गवाही देते हैं कि यह वाकया इन दिनों पेश आया होगा। बहरहाल कोई कतई बात नहीं है, सिर्फ कहानी को एक तसलसल देना और दिलचस्पी के साथ रसूल अकरम की सीरत मुबारक आप लोगों को सुनाना, ताकि याद हो जाए हमारे नबी की सीरत और क्या क्या सदमों से अल्लाह ताला ने दो चार किया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। उसके लिए हम अपने आप को ज़हनी तौर पे तैयार करें। हमारे घरों से भी बहुत सारे जनाजे उठते रहते हैं, कभी बड़ों के, कभी बच्चों के, कभी नौजवानों के। सब्र से काम लेना। वक्त के नबी को अल्लाह ताला ने कैसे कैसे आजमाइशों से गुजारा है आप दंग रह जाएंगे सुनकर। अभी तो सिर्फ दो बेटों का इंतकाल हुआ है, छोटे हैं। तीन जवान बेटियों का आपकी नबूवत के दौर में मदीने मुनव्वरा में एक के बाद दिगरे इंतकाल हो। अब अंदाज़ा लगाइए आज के ज़माने में किसी ख़ानदान में कोई जवान की मौत वाक़ हो जाए तो क्या गुजरती होगी। तो ये सब हमारे नबी पर गुजरा है, ताकि सब्र के जब के पैकर बनकर दुनिया वालों के सामने एक बेहतरीन तस्वीर पेश करें। लगता है रात में इंतकाल हुआ, पड़ोस में इत्तला मिली, चचा को ताज़ियत के लिए आने के बजाय वो बदबख्त भागा भागा कुरैश के उन सरदारों के पास गया जो काबतुल्लाह के अतराफ अपनी महफिलें जमाए बैठे थे, मसनद सजाए बैठे थे, और उसके अल्फाज सुनिए, बतीरा मोहम्मदुन अल्लैला, आज की रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जड़ कट गई। बतीरा का लफ्ज उस ऊँट के लिए होते हैं इस्तेमाल होते हैं जिसकी नस्ल नहीं होती, औलाद जिसकी नहीं होती। जड़ कटा, दुम कटा, उसने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया। आज की रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदानी सिलसिला मुनक़ते हो गया, इसलिए कि दुनिया में इंसान का नस्ल का सिलसिला बेटे से चलता है। बेटी तो जाएगी पराए घर में, वो किसी और घर के बच्चों की माँ बनेगी, तो वो हमसे तो कोई ताल्लुक़ नहीं होगा उस घर घराने से जिस घर में वो पैदा हुई, बल्कि अब उसका ताल्लुक़ उस घर से हो गया जहाँ के बच्चों को वो पैदा कर रही। अब उनके ख्याल में क्या, अब रसूल अकरम के बाद उनके तसव्वुर में यह था कि नबूवत के बाद में नबी का बेटा भी नबी बन जाएगा, और तारीख में ऐसा हो चुका है, कई बार हो चुका है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तो वाक़ात हम देखते हैं ना, आपके इब्तदाई पहले दोनों बेटे नबी हैं, फिर इसहाक़ अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने चुना उनके बेटे नबी, याकूब अलैहिस्सलाम उनके बेटे नबी, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, फिर तारीख में और दो दाऊद अलैहिस्सलाम उनके बेटे, सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी हैं वक्त के बादशाह, ये तमाम चीज़ें हैं। उनके ख्याल में है कि शायद ये भी नबी के बाद में ये तो चले जाएंगे किसी ना किसी वक्त, इनका बेटा भी नबी बन गया तो फिर हमारे लिए मसला होगा। खुश हो गए, अपनी दानिश में बड़ी खुशियाँ मनाई। हालांकि हमारे पड़ोस में कोई गैर मुस्लिम भी रहता हो और हमारे घर में कोई ज़रा हंगामा चहल पहल हो, कोई तकरीब चल रही हो, इत्तला मिलेगी तो हम सारी चीज़ें रोक देंगे, आवाज़ें कम कर देंगे, घर के दरवाज़ों को बंद कर देंगे, ताकि पड़ोस के अंदर जो गम मनाया जा रहा है उसमें किसी किस्म के, यानी कोई उन लोगों को ये अंदाज़ा ना हो कि ये लोग इतने बेहिस हो चुके हैं कि एक इंसान की मौत पर भी इनको कोई अफसोस दुख नहीं। गैर मुस्लिम के बारे में हमें इतना सोचने का है। अब यहाँ तो हकीकी चचा है, पोते का इंतकाल हुआ है, खुशियाँ मना रहा है। बतीरा मोहम्मद, ये भी जुमला, आपका क्या ख्याल है? इब्तदाई दौर में अगर बच्चे का इंतकाल हो जाता तो उसमें ये हिम्मत थी? अच्छा, पहले तीन सालों में सूरह उतर नहीं सकता, इसलिए नहीं उतर सकता कि इन तीन सालों में खामोश तबलीग हुई। बच्चे का इंतकाल होता वो जाकर कुरैश के सामने ऐसी खुशी खुशी के साथ ये नहीं कहता कि मेरे भतीजे के बेटे का इंतकाल हो गया, उसकी जड़ कट गई, यानी अब दुश्मनी में इतना आगे चला गया। अल्लाह ताला ने बेटे को लिया, लेकिन दिया क्या? रसूल अकरम के जिगर के टुकड़े को लेकर उम्मतियों के लिए क्या दिया है, ये गौर कीजिए। पहले तो अल्लाह तसल्ली दे रहा, बेटा लिया है ये तो एक ना एक दिन तो जाना ही है, लेकिन क्या दिया इवज में, क्या दिया? इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको कौसर दिया। अब मुफस्सिरीन ने बड़ी तफसीलें इसकी बयान की हैं,
कौसर कसरत से निकला है। हर चीज रसूल अल्लाह को कसरत से दी गई। क्या? अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान, उसकी इबादत, उसकी हमद सुना, उसकी तस्बीहात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी ने नहीं की। अभी अल्लाह का सरासर राम है ना, इससे बढ़कर और क्या मिलेगा? फिर आखिरत में जन्नत में आला तरीन मकाम, बल्कि मैदान हशर में वो मकाम जो 1,24,40,000 नबियों में से किसी को नहीं मिलेगा, मकाम महमूद, जिस पर जाकर आप शफात करेंगे इंसानों की, अपने उम्मतियों की। हमने कौसर दिया, अब ये कौसर क्या चीज़? एक और चीज़ हदीस में जो आया है, और इसके बड़े वाज़ेह तौर पर लेंगे हम, वो तो मुफस्सिरीन की तफासीर इल्मी नौयत की अपनी जगह पर है, लेकिन प्रैक्टिकली क्या है? रसूल अल्लाह की एक हदीस है, अंसार से मुखातिब होकर आपने एक मरतबा फरमाया था, मेरे बाद हो सकता है तुम्हारे साथ सही तौर पर इंसाफ ना हो, सब्र कर, मेरी और तुम्हारी पहली मुलाकात हौसे कौसर पर होगी, वहाँ पर मैं अपने उम्मतियों को अपने हाथ से पानी पिलाऊंगा जिसका पानी इतना लजीज होगा कि बयान से बाहर है, और पानी पिलाने के लिए सोने चांदी के कटोरे होंगे। मैं अपने हाथों से अपने उम्मतियों को हौसे कौसर का पानी पिलाऊँगा। अल्लाह के रसूल क़यामत के उस मजमू में 1,24,000 उनके उम्मती और इसके अलावा दैरीय हर किस्म की मखलूक पूरी एक मैदान में जमा होगी, आप कैसे पहचाने? हर मेरे उम्मती ने जिसने वजू किया होगा, सजदा किया होगा, उस अंधेरे में क़यामत के तारीख दिन उनके वजू के आज़ा और पेशानी नूर से जगमगाएगी। इस निशानियों की बुनियाद पर मैं अपने उम्मतियों को पहचानूँ। अब इससे बढ़कर और क्या है? फिर एक और हदीस ने फरमाया, ये बहुत बड़ा तालाब है, मसाफत बताई फ़लाँ से फ़लाँ जगह तक है, सोने चांदी के कटोरे इसके अतराफ़ में रहेंगे, रसूल अल्लाह ने अपने उम्मतियों को हौज़े कौसर का पानी पिलाएंगे। कौन नहीं पिलाना चाहता, कौन नहीं पीना चाहता? लेकिन मेरा अपने आप से और आपसे एक सवाल है, मैं चलिए आपका छोड़ दीजिए, आप अल्लाह वाले नेक हैं, मैं पहुँच गया पीने के लिए, मैं भी तो मरूँगा ना, मुझे भी तो क़यामत में उठना है, और मैं मैदान हशर में रसूल हौज़े कौसर पर रसूल अल्लाह के पास जाता हूँ। एक सवाल हो गया, क्या करके आए मियाँ? देखिए ये पूरी दुनिया का मामला गिव एंड टेक का है, खुद अल्लाह ताला को, अल्लाह का मामला भी गिव एंड टेक का है। तुम्हारी जाने मेरे पास गिरवी रखी हुई, नेक अमल करो छुड़ा लो, कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीनतुन इल्ला असहाबल यमीन। क्या मतलब हो? तुम्हारी जाने गिरवी है मेरे पास, नेक अमल करो छुड़ा लो, जन्नत में चले जाओ, वरना इन जानों को जहन्नम में झोंका जाएगा। तो हमने अल्लाह के पास हमारी जाने हैं, नेक अमल करके सिर्फ छुड़ा सकते हैं। अगर रसूल अल्लाह ने यह फरमाया कि भाई क्या करके आए, अब मैं गिना रहा हूँ, अल्लाह के रसूल जब से शऊर आया, कुरान हदीस समझ कर पढ़ने की कोशिश की, उलमा की तकरीरें सुनी, फिर आपकी सीरत को थोड़ा बहुत याद कर लिया, लोगों के सामने बयान किया, उस वक्त से नमाज की बड़ी पाबंदी चल रही है, अत्तल मकदूर बाजमात की कोशिश हो रही है, रमज़ान के रोज़े पूरे हो रहे हैं, अल्लाह ने मौका दिया, काबतुल्ला की ज़ियारत से भी सरफराज हुए, हज भी कर लिया, उमरा भी किया, रोज़े आपके रोज़े की ज़ियारत भी कर ली, अत्तल मकदूर जो सदक़ा खैरात ज़कात वगैरह बनती है वो भी अदा करें, और ने मेरा निकाह इस्लामी तरीक़े से हुआ, मौत पट्टी भी मरने के बाद बच्चों ने यकीनन मुसलमान तरीक़े से की होगी, नमाज जनाजा पढ़ाई होगी, वसूल किया होगा, कफन दफन दिया होगा, अब पैदाइश का पता नहीं, वो वालदैन वगैरह ने सही तौर पर अकीक़ा वगैरह किया नहीं, अब तू माफ़ करने वाला है। तो रसूल सब पलट कर कर मुझसे कहे कि ये तो सारे काम अल्लाह के बनाए हुए हैं भाई, ये कानून उसका है, और इबादतें चार जो तुमने की हैं कलमा पढ़ने की वजह से, पहले तो शुक्र अदा करो अल्लाह का कि उसने मेरी उम्मत में पैदा किया, मेरा क्या काम करके? अल्लाह के रसूल आपका भी काम होता? हाँ मेरा काम है, जब हदीस पढ़ रहे थे, सहाबा की जिंदगियां पढ़ रहे थे, मेरी हयात पूरी पढ़ रहे थे, हज्जतुल विदा के मौके पर मैंने सहाबा इकराम से क्या कहा था? लोगों मैंने दीन पहुँचा दिया, हाँ पहुँचा दिया, सहाबा ने क्या जवाब दिया? पूरा हक अदा कर दिया, कौलन अमलन एक एक बात पर अमल करके बता दिया, मैंने हुक्म क्या दिया था? फलयुबल्लिगु शाहिदुल गाइबा, आज जो यहाँ मौजूद हैं ये पैगाम उन तक पहुँचाए जो मौजूद नहीं है, क़यामत तक आते रहेंगे मेरे उम्मती, मेरी कौम तो वो तमाम लोग शुमार होंगे। फिर मुझे मालूम था इनमें उलमा भी होंगे, आम आदमी भी होंगे, और बिल्कुल ही मदरसा न जाने वाले अनपढ़ लोग भी होंगे, तो उनके लिए मैंने क्या कहा? अनपढ़ों को ये नहीं मालूम कि रसूल अल्लाह सादिक थे, अमीन थे, उनके माँ बाप ने नहीं बताया,
मोहल्ले वालों, उस्ताद ने, बस्ती वालों ने, ससुराल वालों ने, ननियाल ददिया, किसी ने कुछ नहीं बताया कि हमारे नबी सादिक और अमीन थे, सच बोलते थे। एक बात ही मालूम थी तो मैंने यह भी हुक्म दिया था, बल्ले को अन्नी वाला आया, ये पैगाम पहुँचाए, तुम्हारे पड़ोस में तो गैर मुस्लिमों का एक जम गफीर रहता था, तुम्हारी बदअमालियों की वजह से इस्लाम पर पर्दा पड़ गया, इस वजह से वो तुम्हारे दुश्मनों के तुमको सता रहे, तुम दुनिया में भी यही रोना थे, आखिर में भी आकर यही रोना रोने की मैं नमाज पढ़ा था, रोजा, अल्लाह ने मुझे खाली नमाज पढ़ाने वाला बनाकर भेजा था, रोज़ा का तरीक़े बताने वाला, हज के मनासिक बताने वाला, इस्लाम का और कोई पैगाम नहीं है, ज़िंदगी कैसे बतर करना और ज़िंदगी में किन चीज़ों को जो हलाल है अपनाना, किन चीज़ों को जो हराम है उसको उससे इज्तनाब करना, ये नहीं बताया मैंने तुमको, और ये ज़िंदगी के हर शोबे में होगा तुम्हारे साथ। क्या जवाब होगा मेरा और आपका उस वक्त? इसका जवाब हो तो ज़रूर मुझे बताइए। तो अल्लाह फरमा रहा है, अल्लाह ने कौसर दिया है, और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हौज़ कौसर का पानी हमें नसीब फरमाए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से। दूसरी चीज़, सदमा है, बेटा था, आपकी वजह से दुनिया में आया, आप और आपकी बीवी की वजह से हमने वापस ले लिया, अब इस गम के मौके पर भी आप क्या कीजिए, फसल लिरब्बी का वनहर, नमाज पढ़ी, वो जो गम का बोझ दिल पर है वो अल्लाह से ताल्लुक जोड़ने से कम हो जाए। क्यों? जो चीज़ अल्लाह की थी चले गई, उसी के बाद उसने दी उसने ले ली, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, देने वाला भी वही है लेने वाला भी वही है। कभी बाप से पहले बेटे को उठा ले, बेटे से पहले बाप को उठा ले। इस मस्कत की सरजमीन पर मैंने एक 90 साल के बूढ़े को अपने 60 साल बेटे का जनाजा उठाते हुए मैंने देखा। ज़रूरी नहीं है किसी को कभी भी बच्चा, अल्लाह ताला जिसको बच्चे को, कम उम्र को, नौजवान को, बूढ़े को, इंतहाई ज़ईफ़ को किसी उम्र में भी कभी भी बुला सकता है। तो हमने तो बुला लिया आपके बेटे को, आप नमाज पीछे, और ये खाल है लिरब्बी का, सिर्फ ये नमाज अपने रब के लिए कुर्बानियाँ दी, हर किस्म की कुर्बानी, सदका, खैरात, ये तमाम चीज़ें जो सलाहियतें आप में हैं उसको अल्लाह के बंदों में लुटाते रहिए, देने वाले बन जाइए। इन्ना शानिया का हुवल अबतर, यह है आखिरी लफ्ज जो अबू लहब ने इस्तेमाल किया। अल्लाह फरमा रहा है कि जिसने कहा बतीरा मोहम्मद वो खुद अबतर है। आपकी इतला के लिए अर्ज करूं मैं, अबू लहब का एक बेटा ईमान लाया, लेकिन आपका क्या ख्याल है उसके बाद में उसके बच्चों के बच्चे होंगे, उसके बच्चों के बच्चे, क्या उन लोगों ने कभी अपना तारुफ कराया होगा? अबू जहल का एक बेटा हजरत इकरिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए, कभी उन्होंने तारुफ कराया होगा अपने नस्ल में? उनकी कई नस्लों में हमारे पड़दादा सगड़दादा अबू जहल थे, नहीं। अलबत्ता करोड़ों दुनिया के इंसान जो मुसलमानों के घरों में पैदा होते हैं अपना ताल्लुक रसूल अल्लाह से जोड़ते हैं। आप कौन है? हसनी सैयद। आप कौन है? हुसैनी सैयद। हालांकि बेशुमार का ताल्लुक होता भी नहीं है, लेकिन अपना अपनी नस्बत जोड़ने की कोशिश करते हैं। क्यों है? इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया तू मेरे नबी को जड़कटा कह रहा है, उनकी औलाद नरीना बेटा ना होने के बावजूद भी करोड़ों उनके नाम से वाबस्ता रहेंगे। तबर्रुकन नाम के आगे मोहम्मद लिखा जाता है, अहमद लिखा जाता है, 99 नामों को इस्तेमाल किया है। लेकिन किसी ने अबू लहब और अबू जहल भी इस्तेमाल किया है, वही जड़कटा है, वाकई जड़कट गई उसकी। दोनों के बेटे ईमान लाए, लेकिन दोनों ने कभी अपने खानदान के अंदर नस्ल में नहीं बताया होगा कि ये हम किसके नस्ली तौर पर किससे ताल्लुक रखते हैं। 10वां साल शुरू हो गया, ये साल आमुल हुज्न है, गम का साल, यके बाद दीगरे, दो अफराद का इंतकाल हो गया जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनियावी तौर पर बड़े पुश्त पनाह थे। काबतुल्लाह के मुतवल्ली बनु हाशम के सरदार हजरत अबू तालिब इंतकाल हो गए, और दूसरे हजरत कदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा।